अभी हमने जो वीडियो बनाई थी आप देख सकते हैं, खोलने पता चला इसकी ये जो सेल है फूल गई है, शायद इसकी वजह से इसमें बैटरी का इशू आ रहा है। ठीक है, तो आप 2 मिनट में देखिएगा, इसके बाद अगली वीडियो में उसको कैसे हम फिक्स कर लेते हैं न्यू बैटरी के साथ। अपनी क्वालिटी में डिफरेंस भी देख सकते हैं हमारी बैटरी और ये जो मार्केट लगी हुई बैटरी है इसमें 4-5 तो साइन हो रखे हैं, पता नहीं किस किस ने लगा के बेची हुई है। ये दूसरी बैटरी हमारी, ये देखिए बैटरी नहीं लग चुकी है इसके अंदर, और फिटिंग में कोई इशू नहीं है, ना ही साइज में। ठीक है, आप यहाँ चेक कर सकते हैं 0 काउंट है और फुल कैप से फुल एमएच बैटरी है, और बैकअप इतना है जैसा सेम लाइक ऑयल। बैकअप में कोई इशू नहीं आएगा आपको। आप ट्राई कर सकते हैं एक बार लाफी सी बैटरी लेकर।